अभी सर ये ऑन है, के अंदर सर ये कैपेसिटर टूटा हुआ था, लेकिन उसकी लाइन भी ब्रेक थी पावर आईसी के पास। तो मैं सोचा पावर आईसी ना निकाल के इसका जंपर कर दूं। ओके जी सर, तो मैंने स्क्रैच करके, एक लाइन थी वहाँ से स्क्रैच करके सीधा कैपेसिटर पे जंपर कर दिया। ये फ़ोन ऑन है अभी। ये सर रियलमी का फ़ोन है, इसमें सर ये नेटवर्क की दिक्कत थी। जी सर, और ये किसी ने लगाया था तो डैट करके दे दिए थे। अच्छा। नेटवर्क के लिए आया था किसी दुकान पे, तो उसने मुझे दिया है, तो उसने डैट करके दिया था। ओके, तो इसकी सर मैंने नेटवर्क आईसी चेंज करी थी, HDR। अभी ऑन है सर ये। दिखाएंगे ऑन करके एक बार? जी सर, इसमें भी चार्ज नहीं है अभी थोड़ा सा। सर मैं ऊपर की क्लास में था तो मैंने 25 फ़ोन कम से कम ऑन करे होंगे। सर मैं अपनी शॉप से लाता था और कोई अगल बगल वाले भी होते थे तो मुझे दे देते, तो मैं उनका चालू करके दे देता था।